तो सस्पेंशन रॉड्स या शाफ्ट्स होते हैं मशीन के, वो उन हिस्सों में से हैं जो सबसे ज़्यादा देर तक चलने वाले होते हैं, लेकिन इनकी उम्र मशीन के इस्तेमाल, वज़न और जगह पर डिपेंड करती है। अब मैं आपको तफसील के साथ बताती हूँ कि मामूली घरेलू इस्तेमाल यानी कि हफ़्ते में 3 से 4 बार ये जो है ना 5 से 7 साल जो है ना इसकी उम्र होती है। और अगर ज़्यादा इस्तेमाल करें यानी रोज़ाना कपड़े धोएं और भारी लोड हो मशीन पर, तो ये 3 से 5 साल के अंदर ख़राब होते हैं। और अगर गलत इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा कपड़े और अनइवन फ्लोर हो यानी कि मशीन का जो बैलेंस ठीक नहीं है, तो ये 2 से 3 साल के अंदर अंदर ख़राब हो जाते हैं।